प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंट मौके पर पहुंचे चीफ गेस्ट शासकीय आबकारी ठेकेदार अशोक सेवरे एवं उनके साथ पहुंचे MBBS डॉक्टर निशांत यादव। सीधी तस्वीर आपके जन अदालत न्यूज पर, जहां पर आप देख रहे हैं दबो के शासकीय हाई स्कूल ग्राउंड पर चीफ गेस्ट के रूप में पहुंचे शासकीय आबकारी ठेकेदार अशोक सेवरे और उनके साथ MBBS डॉक्टर प्राथमिक स्वास्थ्य अधिकारी निशांत यादव। आयोजन समिति की ओर से ठाकुर शिवम सिंह कौरव एवं ठाकुर शिशुपाल सिंह परिहार द्वारा सभी खिलाड़ियों से अतिथियों का परिचय कराया जा रहा है। सीधी तस्वीरों में आप देख रहे हैं MBBS डॉक्टर निशांत यादव सभी खिलाड़ियों से परिचय लेते हुए, उनके साथ वरिष्ठ समाज सेवी शासकीय आबकारी ठेकेदार अशोक सेवरे खिलाड़ियों से परिचय करते हुए। तो आप सीधे देख रहे हैं स्ट्राइक मारी है MBBS डॉक्टर निशांत यादव। शासकीय हाई स्कूल ग्राउंड पर आप सीधी तस्वीरें देख रहे हैं, जहां पर मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे हैं अशोक सेवरे। इस मौके पर उनका स्वागत आयोजन समिति की ओर से नरेंद्र पाल ने किया। सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं, जहां पर चीफ गेस्ट के रूप में MBBS डॉक्टर निशांत यादव पहुंचे हैं और उनका स्वागत ठाकुर शिवम सिंह कौरव क्रिकेटर ने माल्यार्पण करके उनका स्वागत किया। दोनों ही वार्ड नंबर 3 एवं वार्ड नंबर 1 के बीच टॉस कराया जा रहा है, जहां पर नरेंद्र पाल ने टॉस जीता और फील्डिंग करने का निर्णय लिया। तो सीधा हम आपको ले चल रहे हैं दबो के साथ। Brilliant from Brettley. And the Orca bowled him. That is out. Time. Oh, he's gone for it. Pitched in line, impacts in line, and wickets missing. Another shout and another. Okay, it's pitched in line, impacted. Missing. Another shout and another. Okay, it's pitched in line, impact. बड़े भाई राजा भैया पाल जो कि इस टूर्नामेंट का कवरेज कर रहे हैं और आप घर बैठकर इस टूर्नामेंट को देख सकते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सर्च करें आपकी जन अदालत जिसकी हेड है राजा भैया पाल। देखना ना भूलें, काफी शानदार टूर्नामेंट का ये आयोजन चलता हुआ आज पांचवा दिन एक नया मोड़ लेता हुआ वार्ड नंबर 1 और वार्ड नंबर 3 के बीच बड़ा ही संघर्षपूर्ण मैच। First boundary for the Aussies. That's good from Finch. It's good from O'Keefe as well. Oh, that is a great shot. Just 1 foot down the wicket. Bang, straight back over. और दूसरे विकेट का पतन बैट के मान को एक की ओर से लहरिया के रूप में लगने वाला दूसरा झटका बैट के मान के एक को काफी सती हुई बल्लेबाजी कर रहे थे पर हताश थे कि अच्छी बात थी मामले की इन्होंने पिछले ओवर में भी अपने गांधी खाने के बाद लौंगा करे डालेंगे आने हेमंत के लिए काफी अच्छी गेंद देखते ही रह गए कुछ कर ना सके Oh, that's a good looking cover drive from Short. Threw his hands at it, and it's the first boundary for the Aussies. That's good from Finch. It's good from O'Keefe as well. Oh, that is a great shot. Just 1 foot down the wicket. Bang! Straight back over. Oh,
That's a good looking cover drive from Short. Threw his hands at it, and it's the first boundary for the Aussies. That's good from Finch. It's good from O'Keefe as well. Oh, that is a great shot. Just 1 foot down the wicket. Bang, straight back over. Well, he's played all around that, and that's middle stump out the ground. Andrew Flintoff. Brilliant, brilliant from Brett Lee. Oh, that's a good looking cover drive from Short. Threw his hands at it, and it's the first boundary for the Aussies. That's good from Finch. It's good from O'Keefe as well. Oh, that is a great shot. Just 1 foot down the wicket. Bang, straight back over. Beautiful. What a piece of timing. Wow, what a shot that is. Hardik Pandya just flicking the wrist. It's a big boundary. Clears it with ease. Into the golf course here in Malahide. What a stroke. Beautiful swing of the wrist. Swing of the arms and look at the wrists. It's a big boundary. Clears it with ease. Into the golf course here in Malahide. What a stroke. Beautiful swing of the wrists. Swing of the arms and extension. Huge hit. And that looked like a golf swing. There's the bounce, it's gone straight up in the air. Looks like he hasn't quite got enough bat on at all. Oh, what a catch that is! Tommy Cooper, take a bow, you won't see. Good-looking cover drive from Short. Threw his hands at it, and it's the first boundary for the Aussies. That's good from Finch. That's good from O'Keefe as well. Oh, that is a great shot. Just 1 foot down the wicket. Bang, straight back over. Pandya just flick of the wrist. It's a big boundary. Clears it with ease. Into the golf course here in Malahide. What a stroke. Beautiful swing of the wrist. नरेंद्र पांडे जिन्होंने 3 ओवर किए, 8 रन दिए और 5 विकेट झटके। वो हमारे पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष नरेंद्र पाल जिन्होंने शानदार घातक गेंदबाजी की, शानदार 5 विकेट झटके। आपकी जन अदालत के माध्यम से देख सकते हैं, जिसके हेड हैं राजा भैया पाल, वो आपको घर बैठे इस टूर्नामेंट को दिखाएंगे। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस टूर्नामेंट को देखना ना भूलें। काफी संख्या में यहाँ पे दर्शक मौजूद, दूर दूर से दर्शक मौजूद।
चाहेंगे होनहार प्रतिभाशाली क्रिकेटर के बारे में? हमारे सम्मानीय सभी क्रिकेटर बंधुओं से और खासकर युवाओं से ये कहना चाहता हूँ कि हमारे नगर में भी ऐसे होनहार क्रिकेटर हैं जो आप लोग नए बच्चे हैं वो ऐसे लोगों से सीख सकते हैं, जैसे आज नरेंद्र पाल है कि उन्होंने एक ओवर में इतना बढ़िया अच्छा प्रदर्शन करके अपना मैन ऑफ द पुरस्कार पाया है। आप लोगों से वही निवेदन है कि आप लोग भी ऐसे होनहार क्रिकेटरों को देखकर खेल देखकर आप भी ऐसे बने, ऐसे उम्मीद करते हैं। आप लोगों ने जो मुझे सम्मान दिया उसके लिए धन्यवाद। आज जिस तरह क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन होता है, बड़ा क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन होता है, लेकिन दबों में प्रतिभाशाली युवा जो छोटे स्तर के खिलाड़ी हैं वो खेल नहीं पाते हैं, तो कहीं ना कहीं उनका मनोबल गिर रहा था। तो उस मनोबल को बढ़ाने के लिए दबों में प्रतिभाशाली जो क्रिकेटर रहे हैं उन्होंने इस नया मंच दिया है जिससे प्रतिभाशाली युवाओं को मौका मिले। और जो टीम आप देख रहे हैं ये वही टीम है जो चाहती है कि दबों में जो वार्ड स्तर के लोग हैं जो छोटे स्तर पर खेलते हैं उन्हें जिले स्तर पर खेलने का मौका मिले, राज्य स्तर पर खेलने का मौका मिले, उनके सपने साकार हों। तो ये सपना साकार करने के लिए पूरी टीम यहाँ पर मौजूद है। क्यों शुभारंभ हुआ, क्या कारण है? क्या है कि दबों में क्रिकेट बिल्कुल बंद हो चुकी थी, जो नए नए लड़के हैं वो बिल्कुल खेल नहीं रहे थे, कोई कैसे खेल रहा था कोई कहीं खेल रहा था, तो उनको एकजुट करके अपने ग्राउंड में खिलाना हमारा मकसद था और आगे उनको लेदर की बॉल से भी खिलाने का प्रयास करेंगे। आज इस तरीके से जो वार्ड स्तरीय मैच खेल रहा है, क्या ये क्षेत्रीय जिला स्तर तक पहुँच पाएगा क्या? जो भी है पूरा दबों के स्तरीय दबों के जो खिलाड़ी हैं उनको हमें बड़े स्तर पे ले जाना है, चाहे वो क्षेत्रीय हो या फिर कहीं भी हो, उनको बाहर खिलाना है बस। और जो भी मकसद है पूरी बिल्कुल अच्छे से तैयारी करें और सब लोग खेलें अपने ग्राउंड में। यहाँ के दबों के जो वरिष्ठ लोग हैं उनका आपको सहयोग मिल पा रहा है? बिल्कुल सहयोग, सबका पूर्ण सहयोग मिल रहा है, सभी जितने भी नगर के वासी है उनका सबका पूर्ण सहयोग मिल रहा है। फर्स्टली आई वुड लाइक टू थैंक मिस्टर राजा भैया पाल फॉर गिविंग टाइम फॉर दिस DPL 2020 टूर्नामेंट। और सबसे बड़ी बात यह है इस टूर्नामेंट का सबसे बड़ा काम, ये सबसे पहली बात, राजनीति से बिल्कुल परे है, यहाँ पर ना ही कोई कांग्रेस ना ही BJP, सिर्फ देशभक्त और अपना नगर अपना कस्बा सबसे पहले उसके लिए है। जो खिलाड़ी ने खेलना बंद कर दिया है वो नई नई प्रतिभा छोटे छोटे बच्चे अपने यहाँ से आज अपन ने देखा सोचते हैं जो, और यहाँ से केवल एक ही उद्देश्य है इस टूर्नामेंट का, यहाँ से एक 15 सदस्यीय टीम ऐसी बने जो लेदर टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करे। अपन भी सब लोग कहेंगे, जब जनता कहेगी तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आगे लेदर टूर्नामेंट में पहचान बनाए, और बस यही एक उद्देश्य है। और सबसे पहले ना तो कुछ बात ना BJP ना कांग्रेस, सबसे पहले अपना कस्बा होना चाहिए, अपना विकास हो कैसे भी। यहाँ पर हमने सोचा, यहाँ पर हमें डॉक्टर दुष्यंत कुमार जो बहुत बड़े कवि रहे हैं उन्हें वीर रस का वीर कवि कहते थे, उन्हें सब लोग शेर कहते, उनकी चार लाइनें याद आती हैं कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, हर सड़क पर हर गली में हर नगर हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए, और सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, बात लेकिन थी कि ये सूरत बदलनी चाहिए। और सबसे अंत में जो दो बातें रह जाती हैं, कोई ना कोई क्रिकेटर है ना कोई, सब लोग आपस में अच्छे से खेलें कोई भी बात नहीं है, और आग तेरे सीने में ना सही तो मेरे सीने में सही, पर हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। धन्यवाद।